हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्मार्ट स्टडी एग्जाम्स। फ्रेंड्स, आज आपके लिए हम बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ लेके आए हैं, तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए जिससे कि आपके कोई भी डाउट ना रहे और आपको फेक न्यूज़ ना लगे। जो भी न्यूज़ हम आपको प्रोवाइड कराते हैं वो ऑथेंटिक वेबसाइट से ही आपको दी जाती है। अगर आपको ये न्यूज़ आपको इम्पोर्टेंट लगे और आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लाल बटन है उसे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, यूपी द्वारा मंडी परिषद का जो एग्ज़ाम्स हुआ था 2018 में, जिसके लिए नोटिफिकेशन आया था और उसका एग्ज़ाम भी हो चुका है और उसका रिजल्ट भी एक फेज़ का आ चुका है। तो सेकंड फेज़ के लिए उन्होंने टाइपिंग टेस्ट के लिए जो नोटिस है वो जारी कर दिया है और आपको डेट भी दे दी है। ओके, तो देखिए, यूपी मंडी परिषद वरीयस पोस्ट रिक्रूटमेंट 2018, ये जो नोटिस था वो 5/2018 शॉर्ट डिटेल ऑफ नोटिफिकेशन था। और इसका जो है जो एग्ज़ाम्स हुआ था वो 30 मई 2019 को हुआ था और इसकी जो आंसर की थी वो 3 जून 2019 को आई थी। और इसका जो रिजल्ट है वो हाल ही में आया है, जो 10 नवंबर 2020 को आया था। और इसकी जो स्किल टेस्ट डेट है इन्होंने SSC द्वारा जारी की गई है, वो 12 जनवरी 2021 को आप सभी का एक स्किल टेस्ट होगा। और आप यहाँ से और आप लोग UPSSC की वेबसाइट पर जाके डाउनलोड स्किल टेस्ट नोटिस यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसे देख सकते हैं यहाँ से। अगर आप UPSSC की वेबसाइट में ना जाना चाहें तो सरकारी रिजल्ट.com है, उस पर भी ये नोटिस आप यहाँ पे जारी हो चुका है। तो आप यहाँ पे जाकर भी अपना डाउनलोड स्किल टेस्ट नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। आपके लिए सेकंड नोटिस भी है फ्रेंड्स, जिन्होंने भी जेल वार्डन का जो पेपर है वो दिया है, यूपी पुलिस जेल वार्डन और अनपोस्ट के लिए जो पेपर हुआ था 19-20 दिसंबर को ऑफलाइन परीक्षा हुई थी, तो उसकी आंसर की भी आयोग द्वारा जारी कर दी गई है। तो इसमें उत्तर कुंजी 22 से 29 दिसंबर के बीच इसमें बोला गया था कि कर दी जाएगी। तो आज है 23 दिसंबर, तो आज आपकी आंसर की इसकी आ गई है। तो यहाँ पे दिया गया है कि नामांकित उम्मीदवार उत्तर कुंजी की जांच कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप सरकारी रिजल्ट.com पे जाके वहाँ से आप उत्तर कुंजी डाउनलोड करने की वहाँ लिंक पर जाकर आप यहाँ से उत्तर कुंजी डाउनलोड कर सकते हैं और अपना पेपर चेक कर सकते हैं और अपने नंबर भी देख सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और कितने नंबर बन रहे हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू। आपको अगर ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आने वाली जो भी इन्फॉर्मेशन है आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी।